तो फाइनली भाई आ गए हम खाली रोड पर और अब हम चेक करेंगे हमारी बाइक 0 to 100 कितनी सेकंड में जाती है। ये खड़ा हमारा पैंथर। तो अब बस चलते हैं। मैं कर देता हूँ इसका TCS ऑफ। ये हो गया इसका TCS ऑफ। अब चलते हैं। तो भाई 0 to 100 अचीव करने में लगे 9 से 10 सेकंड विद पार्टनर। और भाई इसकी कोई अभी नई सर्विस नहीं हुई, बिल्कुल न्यू बाइक है। 4 या 5 दिन हुए बस ओनली। तो भाई 10 से 9 सेकंड में इसने 0 to 100 अचीव कर ली।